दोस्तों आज हम बात करेंगे Vivo Y28s के बारे में। आपको पता ही होगा मेरा आवाज़ थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है क्योंकि मेरा गला बैठा है। अगर हम बात करें इसके नॉलेज की तो इसमें नॉलेज में हमको फटाफट एक बेहतरीन सा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। फटाफट हम बॉक्स को ओपन करते हैं, देखते हैं क्या मिलता है खास और क्या है इस फ़ोन के बारे में स्पेसिफिकेशन। और बात करेंगे आज हम सोनी IMX कैमरे के बारे में, जो कि सबसे कम रेंज वाले फ़ोन में मिल रहा है, जो कि Vivo Y28s है। स्पीकर क्वालिटी की बात करें तो ऊपर और नीचे दोनों स्पीकर मिल जाता है, जो कि साउंड क्वालिटी बेहतर रहेगा। इसके साथ मिलता है कुछ ट्रांसपेरेंट कवर, जो कि दिखने में हमको काफ़ी शानदार लग रहा है। फोन काफ़ी ज़्यादा लुक देगा। ये कुछ ज्ञान भरी बातों वाला मिनवाल, ये रहा चार्जर, ये रहा केबल।